आप दोनों साथ साथ आए हरियाणा से। हाँ, तो जब साथ साथ आए तो आपने भी ट्रीटमेंट लिया है, आपके घुटने ज्यादा खराब हो रहे हैं मेरे हिसाब से। अब तुम्हारे हिसाब से कितने खराब हो रहे हैं या क्या ज्यादा बीमारी है वो तुम्हें पता होगी। ये यहाँ दर्द है नहीं, कहीं नहीं है, और ये नहीं। और ये घुटने ही है बस। हाँ, यही दर्द होता है। तो ये घुटने देखो, ये इतने नीचे चले जाते हैं अंदर को, देखो ये तुम्हारे नहीं जा रहे, देखो ये तुम्हारे अगर ये नीचे करेंगे तो बहुत दर्द आएगा ये। तो ये आपको अपनी एक्सरसाइज अपने आप करनी है जो मैंने बताई है, बिल्कुल ठीक हो जाओगे आप। अच्छा, हमारी ट्रीटमेंट देने से कैसा लगा आपको? बढ़िया लगा जी, अच्छा लगा आपको? हाँ, है हाँ। कुछ बॉडी हल्की हुई है? हाँ, हुई माइंड कुछ हल्का हुआ है? और ये घुटने में आराम लगा है? लगा है, कमर में लगा है। तो बस आप खुश हैं? खुश है, उम्मीद है पूरे ठीक हो जाऊंगा मैं? हो जाऊंगा। बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। सर ये बताइए, सर, हम कुछ माइंड वाइंड भी हल्का हुआ है? बिल्कुल हुआ है सर, काफी फर्क है सर। हम दूसरी बार ही आए बस इसलिए सर आप खुश हैं, बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ठीक है सर, थैंक यू। सर ये बताइए, आप कहाँ से? नमस्कार जी सर, मैं हरियाणा से हूँ। हरियाणा से हैं? चरखी दादरी डिस्ट्रिक्ट है सर। हैं? चरखी दादरी डिस्ट्रिक्ट है सर मेरा। अच्छा, ये झगड़ा वगड़ा जो चल रहा है वहाँ पे जो हुआ है, जो तुमसे दूर होगा वो कहीं? नहीं सर, वो तो काफी दूर है सर, वो गुड़गांव के पास है। हमारा तो चरखी दादरी है सर, भिवानी बिल्कुल पटनी साइड में सर, हमारी साइड कोई नहीं। अच्छा, उधर से पेशेंट रुक गए, मतलब हरियाणा राजस्थान? हाँ जी, राजस्थान की साइड में पेशेंट रुक गए। तो सर जरा खड़े होना, इधर दिखाना। ये जो ऑपरेशन कराया था आपने, ये हाँ जी हाँ, ये कब कराया था? सर, ये 2009 में कराया। 2009 में। इसमें खर्चा क्या आया 2009 में? 2009 में सर 1.5-2 लाख के आसपास आया होगा। 1.5-2 लाख के करीब आया। दवाई वगैरह अलग से खाएंगी? हाँ जी। अच्छा, उसके बाद में तुम्हें क्या प्रॉब्लम आई है? सर, ये पैर है ना, थोड़ी देर चलने के बाद सुनने हो रहे हैं। सुनने हो रहे थे? हाँ जी। अच्छा, ये कुछ आइडिया था कि मेरे यहाँ भी दर्द आ रहा है, यहाँ से कोई सुनपन जा रहा है? फिर यहाँ सर ये गर्दन में कई बार होता था सर। कई बार होता था, तो इसका मतलब पता था तुम्हें? क्योंकि ऐसा है जब तुम्हें हमें बीमारी हो जाती है तो हम आधे डॉक्टर अपना भी हो जाते हैं। हाँ जी, वो सर 2009 से लग रहे हैं ना सर, जगह जगह दिखा रहे हैं। जगह जगह बराबर दिखाते आ रहे हैं। हाँ जी। आप कुल मिलाकर बिल्कुल ठीक नहीं है? नहीं जी, काफी जगह गए सर, इसीलिए इतनी दूर से 250-300 किलोमीटर यहाँ अच्छा, आए। ये बताओ हमारे यहाँ पे कैसे विश्वास करा कि मैं यहाँ सर ठीक हो सकता दूसरी बार आया सर, वीडियो देखा, फर्क है सर, हम दूसरी बार। हूँ? नहीं, ऐसा नहीं, यहाँ कैसे विश्वास हुआ कि मैं यहाँ ठीक हो सकता सर हूँ? वीडियो देखी थी कई आपकी, और आने के बाद पता हुआ सर, महसूस हुआ अभी फर्क है सर, अब दूसरी बार आया। अब चलने फिरने में काफी आराम है तुम्हें? हाँ जी। ये दर्द है? नहीं, ये भी रिलीव है सर। आपको दर्द नहीं है? नहीं, अभी नहीं है सर, अभी हाथ नहीं है। ऊपर करने में अभी और हो- चलने में देखना कैसे बॉडी हल्की हुई है कुछ। आ जाओ, तो आप नीचे भी उठे बैठेंगे। आप बता रहे ट्रैक्टर चलाने हूँ, ट्रैक्टर भी चलाएंगे आप, ठीक है? कोई परेशानी आती है हम धीरे धीरे आपको ठीक करते चले जाएंगे, ठीक है? Thank you। आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप खुश रहे ना। और जो मैंने बताया, जैसे मैंने दूध बताया तुम्हें, लहसुन का वो भी लेना है, और जो मैंने वो बताया वो भी लेना है, वो लेते रहना, ठीक है? आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। आपको ये एहसास ही नहीं होगा कि मेरा ऑपरेशन हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। क्योंकि हमें ये पता है सर कि ये इसकी कंडीशन कहाँ से शुरू हो रहे हैं, हम वहीं से ठीक करेंगे आपको। ठीक है सर, थैंक